आदमी ने ऐसा कौन सा पटाखा फोड़ दिया जिसे रोकने के लिए यहाँ पर पुलिस को आना पड़ गया। ये लोग मिलकर इस लाल कलर के विशाल बम को टेम्पो से उतारते हैं। इसका साइज इतना बड़ा है कि संभालना मुश्किल हो जाए। इसे बीच रास्ते में रखकर जलाया गया तो सारे लोगों की नजर सिर्फ इस एक पटाखे पर होती है। ये लोग लाइन से 2-3 पटाखे रखकर आग लगाते हैं। इसके फटने तक आप इस वीडियो पर एक लाइक और कमेंट में ये फायर वाला इमोजी लिख दो, और जैसे ही ये फटता है तो जोर के धमाके के साथ चारों तरफ लाल कलर का पेपर बिखर जाता है, जो देखने में तो सॉलिड लगता है लेकिन ये बहुत ज्यादा कचरा कर देता है।